बहुत समय पहले एक विशाल साम्राज्य था। इस साम्राज्य पर विक्रम सिंह नाम का एक शक्तिशाली राजा शासन करता था। उसके पास धन दौलत, सोना चांदी, ऊंचे ऊंचे महल और एक विशाल सेना थी। लेकिन उसके दिल में न दया थी, न न्याय, केवल क्रूरता थी। हर दिन राजा अपनी प्रजा पर नए नए कर, टैक्स थोपता। किसान पूरे साल खेतों में मेहनत करते, लेकिन जब फसल तैयार होती तो राजा के सैनिक सब कुछ छीन ले जाते। गरीब और मजदूर लगातार परिश्रम करते, फिर भी उनके हाथ खाली रहते। बच्चे भूखे पेट सो जाते और माताएं आंसू बहाकर उन्हें चुप कराती। उधर राजा अपने सोने के महल में ऐशो आराम की जिंदगी जीता। वह भव्य दावतें करता, में नाच गान चलता रहता। और जब भी कोई गरीब दरबार में न्याय मांगने आता, राजा हंसकर कहता, गरीब तो मेरे सेवा करने के लिए पैदा हुए हैं। राज करना मेरा अधिकार है। समय बीतता गया। प्रजा की चीखें आसमान तक पहुंच गईं। बारिश रुक गई, खेत सूख गए और पूरे राज्य में अकाल फैल गया। लेकिन राजा अपनी रंगरेलियों में अंधा बना रहा। प्रजा की पीड़ा उसे दिखाई ही ना दी। आखिरकार कुछ बहादुर युवकों ने निश्चय किया, अब बहुत हो गया। उन्होंने किसानों, मजदूरों, स्त्रियों और यहां तक कि बच्चों को भी एकत्र किया। सभी मिलकर एक रात राजा के महल की ओर बढ़े। हजारों लोग मशालें लिए अंधेरी सड़कों से किले की ओर बढ़ रहे थे। नगाड़ों की गूंज ने महल के दरवाजे हिला दिए। राजा डर गया और चिल्लाया, सैनिकों, इस विद्रोह को कुचल दो। लेकिन सैनिकों ने भी अपने परिवारों का दुहक देखा था। धीरे धीरे उन्होंने अपने हथियार जमीन पर डाल दिए। वे बोले, हम भूखे बच्चों पर तलवार नहीं उठा सकते। राजा का चेहरा पीला पड़ गया। वह अपने सोने के सिंहासन पर कांपता बैठा रह गया। लोग महल में घुस आए। उन्होंने पुकारा, जो शासक अपनी प्रजा को भूखा रखे वह शासक कहलाने योग्य नहीं। राजा ने दया की भीख मांगी, लेकिन किसी ने उसकी बात न सुनी। उसे सिंहासन से घसीटकर नीचे उतारा गया और अंधेरे कारागार में डाल दिया गया। वहां उसका धन और खजाना सब बेकार हो गया। जो राजा कभी शक्तिशाली था, अब अकेला, भुला हुआ और असहाय हो गया। उसके बाद प्रजा ने नया नेता चुना। वो एक साधारण परिवार से था, लेकिन दयालु और न्यायप्रिय। उसके शासन में कोई भूखा नहीं रहा और किसी के साथ अन्याय नहीं हुआ। किसान अपनी फसल रखते, मजदूर अपनी कमाई पाते और बच्चे पेट भरकर मुस्कुराते। राज्य फिर से समृद्ध और खुशहाल